दोस्तों, आप सभी को हमारा नमस्कार। आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल जनरल टच में। तो दोस्तों, आज हम आपको जानकारी देने वाले हैं कफ सिरप के बारे में, जिसका नाम है मिया कफ DX सिरप। यह सिरप जिस किसी को सर्दी जुकाम खांसी हो, वह सिरप बड़े आराम से ले सकते हैं। 2 ढक्कन सुबह लेना है, 2 ढक्कन शाम को। और इसको पीने के बाद आपको आधे घंटे तक पानी बिल्कुल भी नहीं पीना है। और आपको चावल खटाई कुछ दिनों के लिए एकदम से नहीं खाना है ना, जिससे आपको बहुत जल्दी रिलीफ मिल जाएगा। तो आप लोग हमसे जुड़े रहें और हम हर रोज़ आपको नई नई जानकारियाँ देते रहेंगे। तो आप लोग हमसे जुड़े रहें और हमारे वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करें। दोस्तों, आप सभी को हमारा नमस्कार।